बार बार ऐसा क्यों होता है? क्यों? स्कूल से निकलते ही मैं ही हमेशा क्यों फंस जाती हूँ? अरे कहाँ जा रही हो? हम बहुत अच्छे लोग हैं। आजमा के देख लो, चलो भी। ये ठीक नहीं है, मुझे भागना चाहिए। इस जिराफ का नाम क्या था? बचाओ! इससे क्या हो गया? देख लिया, फिर चश्मा भूल गया। ये तो चला गया। चलो मस्ती करेंगे। हाथ छोड़ो मेरा, मैंने कहा ना मुझे नहीं आना। जाने दो मुझे। सॉरी, तुम ठीक हो ना? ओह, मुझे लगा ही था।